आज़म मिरानी और आप मेरा चैनल जिसका नाम है मैजिक बॉक्स। तो भाई क्या है कि वो शूट करने वाले हैं, वो सीन जो मैजिक बॉक्स का मेन थीम है वो हम शूट कर रहे हैं। इससे पहले हम अपनी राम प्यारी को बनवाएंगे ताकि ये शूट में निकलेगी। ये देखिए मेरे पीछे, ये मेरी राम प्यारी, इसको मैं सेट करूँगा। इसका मुकम्मल काम करवा के ना इंशाल्लाह कल से मैं शूट करूँगा मैजिक बॉक्स का मेन थीम जो मैंने बताया था पहले इंट्रो में। ठीक है, तो अब हम आए हुए हैं, ये कौन सा है भाई? रैंप प्लाजा, ये प्लाजा पे आए हुए हैं हम। ये ठीक है, यहाँ पे गाड़ी का काम करते हैं, छत का काम करवाना है। गाड़ी की छत का काम, जो छत थोड़ी सी डैमेज है या एवरीथिंग, कुछ भी गाड़ी का काम करवाना हो, आप लोगों को तो पता होगा। अगर जिनको नहीं पता तो फिर वो यहाँ पे आ जाते हैं रैंप प्लाजा पे। ये पीछे नाम लिखा, ठीक है, बंदर रोड पे। और मेरे साथ है लखमी मिरानी और आशिक मिरानी, और मेरे हमारे एक मेन इवेंट में जो एक ख़ास बंदा होता है वो है बाबा उमर, मेरा कज़न। वो फर्स्ट टाइम आया है भाई हमारे साथ बाहर। ठीक, तो टू बी कंटिन्यू, देखते रहें कि कैसे बनती है शर्ट। पैसे ज़्यादा मांग रहे हैं तो कुछ हम थोड़ा वो कर रहे हैं पाकिस्तानी स्टाइल, थोड़ा कंजूस बन रहे हैं कि ताकि वो नीचे आ जाए। नीचे आ रहे हैं लेकिन वो सिंपल दिखा रहे हैं दो किस्म के, एक कालीन वाली छत, एक बगैर कालीन वाली छत। मैं कह रहा हूँ कि ये छत मिल जाए, मुझे मिल जाए, दिखा रहा हूँ मैं आपको, इस तरह की लग जाए। तो भी कंटिन्यू देखते रहे। ओके, ये थोड़ी सी डील बन गई है बंदे के साथ। एक बंदा काम कर रहा है, जो लॉक हैं दरवाजे के, वो दरवाजे के लॉक लगा रहा है, देख सकते हैं आप। जो चारों दरवाज़ों के लॉक थे उसके अंदर एक फॉर्म डलता है, वो लगा रहे हैं। और छत वाली भी डील बन गई है, छत भी लगा रहा है। कितने लॉक हैं? दो ये हैं, सही है।
में बड़ी सख्ती है माशाल्लाह से। अभी हम आगे जा रहे हैं, पुलिस का आज लॉकडाउन लगा हुआ है तो पुलिस वाले बड़े तंग कर रहे हैं हम लोगों को, तो उस तरफ से घूम के जाएँगे और वहाँ पे गाड़ी खड़ी करवाते हैं। यहाँ जरा बहुत टाइम लग गया भाई सेटिंग में। अब माशाल्लाह से फाइनल हो चुकी है सेटिंग। आप देख सकते हैं भाई, इनको दिखाओ सर, अब रेडी हो चुकी है।